सो हेलो गाइज, ये टेक्निकल में आपका फिर से स्वागत है। आशा करते हैं आप सब ठीक होंगे। गाइज हम आपके लेके आए एक वॉशिंग मशीन की न्यू वीडियो, जो कि हम गए थे बनाने से 6 दिन पहले हम और खाना हमने इसको चलाए 6 दिन लियो का पहले कायदे रिपेयर से नहीं करके था आए थे। लेकिन कुछ। उसके बाद कस्टमर की फिर से कॉल आई और उसने बोला कि ये फिर से नहीं चल रहा है। और इस सीधा चला रहा, प्रॉब्लम थोड़ी इसमें मैं ये थी चला गाइज, रहा। जो इसका वाशर होता है, मतलब जो कपड़े धुलता है, वो चल नहीं रहा था। तो हम इसमें यहाँ पे फाइनली इससे पहले चेक कर गए थे, तार वाली थी, टेप लगा, हम जोड़ के गए थे तो चल गया था। अब इसमें फॉल्ट आ रही है कि इसका जो टाइमर है वो काम नहीं कर रहा है। तो गाइज हम इसका टाइमर चेंज करेंगे और देखेंगे इसमें क्या दिक्कत आएगी उसके बाद। तो गाइज़ ये हमारा जो सिल्वर कलर का वायर है, ये हमारा सेलेक्टर स्विच का है, और ब्राउन और ये ऑरेंज वाला जो वायर है, सेलेक्टर स्विच सेकंड के वायर है। गाइज़ बने रहिए, एज के साथ मिलेगा बहुत कुछ।